आलू का पराठा और ये टिक्का पराठा रोल, लच्छा पराठा साग, और इसके ऊपर ये मक्खन की टॉपिंग भी हुई हुई है। यस भाई, देखने में ना इट लुक्स वेरी टेम्पटिंग। वेट टिल यू ट्राई। वी ऑल हैव लाइक पाकिस्तानी, हम पाकिस्तानी कस्टमर्स को सर्व करते हैं, इंडियन कस्टमर्स को सर्व करते हैं, एंड मेनली लाइक वी हैव पाकिस्तानीज एंड इंडियन कस्टमर्स। वेलकम टू कैनेडा ब्रो। थैंक यू सो मच। बर्गर पैटीज, लैम्ब बर्गर, वाइल्ड चिकन बर्गर, दिस इज बीफ बेकन, स्मोकी बीफ स्ट्रिप्स। जैसे पराठा रोल जो है वो हमारे कराची की इजाद है, उस तरह पुटीन जो है वो क्यूबेक की इजाद है। ये लो भाई, सेल्फी ले लो, आ जाओ। माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़िया तबारक और हम टोरंटो में हैं आज किसके साथ? अयाज़ भाई के साथ। अयाज़ भाई के ज़ू में मैं पिछली बार गया था, आज अयाज़ भाई के साथ हम एक लॉन्ग ट्रिप कर रहे हैं, क्यूबेक तक जाएंगे, काफ़ी कुछ एक्सप्लोर करेंगे और इनके जो सेकंड ज़ू है उसमें भी इंशाल्लाह हम जाएंगे। अभी हम आए हैं यहाँ पे ईस्ट मीट्स वेस्ट, एक रेस्टोरेंट है जो भाई ने रिकमेंड किया है, यहाँ पे कुछ ज़बरदस्त सी कैनेडियन मीट हम ट्राई करेंगे, इसके अलावा भी काफ़ी कुछ होगा आपके साथ शेयर करेंगे, तो फिर चले। मिसिसागा में है भाई ये। अच्छा, ये फ्रोजन भी होते हैं इनके पास? ये सब इधर बनाते हैं भाई। जो मीट के ज़बरदस्त आइटम होते हैं ना, स्टेक्स हो गए, पेपरोनीज, बर्गर पैटीज, सॉसेजेस, वो सब यहाँ पे फ्रोजन भी हैं जो यहीं पे तैयार होते हैं और ये कुक करके भी देते हैं, तो बड़ा यूनिक रेस्टोरेंट है भाई ये है पेस्ट्रामी। ओके, बर्गर पैटीज, लैम बर्गर, वाइल्ड चिकन बर्गर, गुड यार। दिस इज बीफ बेकन, स्मोकी बीफ स्ट्रिप्स। हाय सर। Hello, how are you? Where are you from? I am from India, from Rajasthan. From Rajasthan, okay. Yeah. देखिए, हम यहाँ पे सैंडविच बनाते हैं. Mainly we are making into beef and chicken. Making these sandwiches, we all have like hundreds of sandwiches every day. Montreal is some kind of spicy and pastrami is kind of sweet. And people love it, people come every day. Yes, bhai. Dekhne mein na it looks very tempting. Wait till you try. Hum Pakistani customers ko serve karte hain, Indian customers ko serve karte hain, and mainly like we have Pakistanis and Indian customers as well. So now we would be filling out this with a mayonnaise special sauce, but as you know, we have to make like 15 sandwiches right now, and we have 15 sandwiches. Yeah. So we put lettuce over it. So we would be putting this over this, and let's go. This is huge. This is the double deck. This is double deck. This is clubhouse. This is clubhouse. Clubhouse. We have chickens and beef strips, and double deckers. हम beefs मिलाते हैं, pastrami और Montreal दो. This is brother Amin, the owner. Assalamualaikum Amin bhai. Welcome to Canada, bro. Thank you so much. We be Canada में हैं. हाँ, मैं अभी आया हूँ. So ये टर्की है, दिस इज़ ऑल्सो वेरी फेमस है, एंड पीपल लव्स इट, लाइक एवरी काइंड ऑफ बीफ एंड मीट दे मेक्स, या दे मेक इट। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कैसे भाई? ठीक है, सब सेट, सब सेट। व्हाट अ सरप्राइज भाई। जर्रार भाई, जर्रार खोलो। जो लोग डॉन न्यूज़ देखते हैं, जो लोग ट्विटर पे न्यूज़ फॉलो करते हैं पाकिस्तान की, वो भाई से वाकिफ़ है और ये मेरे पुराने बहुत कलीग है। बिल्कुल यार भाई, सो नाइस टू सी यू हियर। दैट्स अमेजिंग। और ये बिल्कुल ही स्टेज नहीं है, मैं मजाक कर रहा हूं यार, मतलब I am with Amin bhai. Amin bhai is the owner of the East Meats West restaurant. Amin bhai, please tell us something about your restaurant. It's based on classical French cuisine and we're trying to give the Muslims something that we don't have. So everything is made from scratch, all the sauces, all the meats we do everything in house ourselves. I saw a very unique dishes on your fridge, so these are all ready to go, ready to RTE and RTO, ready for the oven and ready to eat. Ready to eat, yes. So you have a lot of only meat variety, right? Yes, that's why we're called East Meats West, East because meats we deal West. In meat products. You are specialized in meat. Specialized, yes. Wow. Mashallah. Thank you so much. You're very welcome. My pleasure. Ayaz bhai highly recommended me to meet you and welcome to Canada, young East man. East Meats West. Welcome to Canada. Thank you so much. अच्छा भाई, ये जो East Meats West है ना, ये टेक अवे रेस्टोरेंट है, तो हमने अपने सैंडविचेस ले लिए हैं। पेस्ट्रामी जो है ना वो मुझे ट्राई करना है, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जो मैंने पहले कभी खाई नहीं है।
That's pastrami. Wow, ये देखें यार आप. This one is turkey. Chicken. Chicken. Double decker. Double decker. Double decker guy. This is a jalapeno beef sausage. भाई ये हमारा pastrami sandwich. और मैं सबसे पहले इसी को try करूँगा. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. माशाल्लाह. ये जो मीट का टेक्सचर है, जो इसकी स्मोकी एक स्मेल है, वाओ. और मीट भी जो है ना, वो पूरा फुल स्टफ्ड है. अब ये देखें कि सैंडविच के अंदर स्टफ्ड है पूरा मीट, तो मीट का ही आपको मेनली टेक्सचर और टेस्ट आता है. और पेस्ट्रामी एक डिफरेंट कट है, डिफरेंट स्टाइल है. और ये भी हमें रिकमेंड किया है आज भाई ने. एंड दिस इज़ बीफ हैलापीनो चेडर चीज़. ये देखो भाई, ये जो पूरा सॉसेज है, इसके सेंटर में चीज़ भी है हैलापीनो. दिस इज़ ऑल्सो वेरी गुड, बट पेस्ट्रामी, ओ माई गॉड. एंड द नेक्स्ट वन इज़, ये देखो भाई, ये है डबल डेकर. सैंडविचेस के अंदर अगर मीट स्टफ्ड हो ना इस तरह, तो फिर मज़ा आता है खाने का. और ये बाहर तक जो है ना, ये स्पिल हो रहा है, इतना ज़बरदस्त बिस्मिल्लाह. No words. MashaAllah. MashaAllah. Ayaz bhai is one of the few people जो खाने पीने के जो शौकीन होते हैं ना, शौकीन जो लोग होते हैं, ये वो हैं. लास्ट टाइम इन्होंने हमें खिलाया था डियर स्टेक. यस, डियर स्टेक मैंने ज़िंदगी में पहले नहीं खाया था. और अभी जो ये पहली जगह हमें लेकर आए, दिस इज़ अल्टीमेट प्लेस. MashaAllah. ये वो जगह है जो यहाँ पे लोकल, जो कैनेडियंस, जो गोरे यूरोपियंस खाते हैं मीट, जो क्वालिटी और जो सारी चीज़ें स्टेक्स वगैरह, ये वो नंबर वन क्वालिटी है. इवन हायर. माशाल्लाह. ऑसम. थैंक यू भाई. सैंडविचेस खा के थोड़ा सा हम आगे आए. यहाँ पे नट्स के नाम से एक पूरी शॉप बनी हुई है, जिसमें इतनी सारी वैरायटी है ना नट्स की, और हर तरह के कैशू नट्स, पिस्टैशू, बादाम और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत यूनिक है मेरे लिए. फॉर एग्जांपल ये प्रेट्ज़ल्स जो है ना, ये बड़ी डिफरेंट चीज़ है यार. इसके अलावा यहाँ पे रेजन्स, चॉकलेट डिप हुई भी, काफ़ी ज़बरदस्त मसाले वगैरह यहाँ पर रखे हुए हैं. छोटी सी ये शॉप है, लेबनान से ये लोग हैं. लेट्स गो. जी मिसेस आगा से अब हम निकल गए हैं और जा रहे हैं क्यूबेक के लिए. यहाँ से तकरीबन 7 आवर की ड्राइव है. बीच में मॉन्ट्रियल भी आएगा. थोड़ा सा रुकेंगे, थोड़ा देखेंगे सफ़र कैसा चलता है. रात तक हम वहाँ पहुँचेंगे इंशाल्लाह ताला. तो ये सीन है आज भाई. जी जी. अभी रास्ते में जाते हुए भाई आज भाई ने लिया है ये टोस्टिटोस सालसा, और ये सालसा सॉस है ज़बरदस्त. इसके साथ हम ये टोस्टिटोस, ये आप इसमें ऐसे डिप करें ये चीज़, देन ये भाई बिग एप्पल पाई. यहाँ पे एप्पल पाई मिलता है, एप्पल पाई, आइसक्रीम, एवरीथिंग. बड़ा ज़बरदस्त स्टोर है ये. अगर मौका लगा तो वापसी में इसको टच करेंगे इंशाल्लाह. क्यूबेक में हम एंटर हो चुके हैं भाई, और इस वक्त शाम के तकरीबन 7:30 बज रहे हैं. मॉन्ट्रियल में हम रुकेंगे डिनर करने के लिए, लेकिन उस वक्त जो है वो दिन ही हो रहा होगा बेसिकली, क्योंकि 8 बज रहे होंगे रात के, लेकिन सनसेट यहाँ पे होता है 9 बजे. और ये सीन है. ओके भाई, हम पहुँच गए हैं अब मॉन्ट्रियल में, और मॉन्ट्रियल डाउनटाउन में हम मौजूद हैं इस वक्त. बहुत ही ज़बरदस्त सीन है, क्योंकि इस वक्त हो रहे हैं रात के 9 बजे, डिनर टाइम हो रहा है, लेकिन सनसेट क्योंकि यहाँ पे देर से होता है, तो अभी भी थोड़ी थोड़ी रोशनी है. और हम खाना खाने कहाँ जा रहे हैं? मिराज एक रेस्टोरेंट है यहाँ पे, मेडिटेरेनियन, और उनका खाना बड़ा अच्छा है, भाई ने रिकमेंड किया है, तो ज़रा चेक करते हैं. चलें. अच्छा भाई, क्यूबेक की जो 90% आबादी है ना, वो फ्रेंच बोलती है, तो आपको यहाँ पे सारे जो बोर्ड्स हैं मोस्टली वो आपको इंग्लिश में नहीं बल्कि फ्रेंच में नज़र आएंगे. और कहीं कहीं अब ये हो गया है कि फ्रेंच के साथ साथ इंग्लिश भी लिखी जाती है, वरना यहाँ पे ज़्यादातर लोग फ्रेंच ही बोलते हैं. ये एक चाय पराठा रेस्टोरेंट बना हुआ है यहाँ पे, और मुझे लग रहा है कि ये पाकिस्तानी ही रेस्टोरेंट है. चाय हो जाए क्या?
खाने के बाद ओके गाड़ी भी खाने के बाद टच करते हैं इसको। चाय नजर आ जाती है ना तो भाई फिर थोड़ा सा चाय तो बनती है लेकिन खाने के बाद भाई काफ़ी तकरीबन एक किलोमीटर की वॉक करके हम आए क्योंकि यहाँ पे पार्किंग जो है ना वो नहीं मिली क्योंकि वीकेंड है अभी और बहुत ज़्यादा रश है डाउनटाउन में। हम पहुँच गए अपनी डेस्टिनेशन पे, अभी भूख भी लग रही है, सफ़र की थोड़ी थकन भी है, कुछ खाना खाते हैं। अच्छा भाई मिराज रेस्टोरेंट के ऊपर अभी हमें मेन्यू में ला के दिया है इन्होंने। उन्होंने कहा आई अंडरस्टैंड हिंदी बाय द वे तो हमें पता चला कि भाई ये न्यू दिल्ली से है। तो ग्रेस व्हाट डू यू रिकमेंड? इट रियली डिपेंड्स व्हाट यू लाइक, यू कैन गो विद द मिराज मिक्स ग्रिल इफ यू वांट, यू कैन आल्सो ऑर्डर हम्मस और मुतब्बल ऑन द साइड और चीज रोल्स आर प्रीटी फेमस। एक मिक्स ग्रिल कर लेते हैं इसके साथ पे कुछ और कर लेते हैं ना। ओके भाई खाना आ गया हमारा और खाने में हमने ऑर्डर किया है मिक्स ग्रिल। टर्किश स्टाइल का रेस्टोरेंट है ये, मेडिटेरेनियन फूड है यहाँ पे। मिक्स ग्रिल के अंदर काफ़ी तरह के कबाब हैं, चिकन भी है, बीफ भी है, फ्राइज़ हैं, साथ में हुमस वगैरह जो ट्रेडिशनल चीज़ें होती हैं वही हैं। ट्राई करते हैं, टेस्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह। व्हाट अबाउट द मीट? इट्स गुड क्वालिटी माशाल्लाह। खाना अच्छा है भाई, मज़ेदार। भाई ये जो अयाज भाई है ना ये समझिए आप मीट के बहुत बड़े ज़बरदस्त एक्सपर्ट हैं। अभी इनके आते हुए रास्ते में हमारी जो बातचीत डिस्कशन हुई है ना उसमें मुझे काफ़ी सारा लर्निंग भी हुई है कि डिफरेंट डिफरेंट तरह के कैटल्स होते हैं, किस की क्या कैटेगरी होती है, किस तरह से मीट को जो है वो रेस किया जाता है। तो भाई कह रहे हैं कि मीट अच्छा है तो इट मीन्स अच्छा है और वाकई खाना मज़ेदार है, ज़बरदस्त। हाँ भाई अयाज भाई आप चाय के फ़ैन हैं आप? हैं चले कनाडा के कैफे में चल रहा है कोक स्टूडियो। वालेकुम, कैसे हैं? ठीक है, जबरदस्त। कैन रिमेंबर योर नेम? अच्छा, माय नेम इज तबारक। स्ट्रीट फूड ठीक है तो फिर यस। आई हैव सीन दिस गाय समवेयर। Honestly, I have love, no idea. No, like my dad knew, but I have no idea. I love watching his video. Thank you. As soon as I saw him. भाई चाय पराठा के ऊपर जो है ना वो बहुत ज़्यादा रश हो रहा है तो यहाँ पे बैठने की जगह नहीं है तो हमने टेक अवे कर लिया है एंड वी हैव विद अस हाजरा और इनकी पूरी फैमिली जो है माशाल्लाह ये रन कर रही है और हमने अपनी चाय यहाँ पे टेक अवे कर लिया। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं? यहाँ पे जो ट्रेडिशनल कुल्हड़ है ना इसके अंदर चाय सर्व की जाती है और अभी तो हमें लेके जानी है इसकी इसमें। चलें, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। भाई हम तो चाय लेके जा रहे थे लेकिन अंकल हमें पीछे से जो है ना वो बुला के लेकर जा रहे हैं कि आप प्लीज़ आ जाइए ज़रा दोबारा। लाहौर पाकिस्तान से है भाई ये। भाई स्पेस नहीं थी लेकिन अभी स्पेस हो गई और अंकल हमारे पीछे आए और स्पेशली जो है ना वो हमारे लिए सर्व किए गए भाई पराठे, साग और चाय और अभी इसको थोड़ा तो चखना बनता है। आलू का पराठा और ये टिक्का पराठा रोल, ये टिक्का पराठा रोल और ये जो है वो लच्छा पराठा, लच्छा पराठा और साग है, पराठा और साग पे ये साग और इसके ऊपर ये मक्खन की टॉपिंग भी हुई हुई है। जो अपने लोगों के रेस्टोरेंट्स हैं, देसी फूड है, वो एक्सप्लोर करने का मकसद ये कि जो यहाँ पर हमारी कम्यूनिटी रहती है वो उन रेस्टोरेंट्स के ऊपर जाए और इसीलिए मैं ये लोकल चीज़ें भी एक्सप्लोर करता रहता हूँ। और एक बात और भी है, जो मज़ा अपने देसी खानों का पर्दे से बैठ के खाने में है उसकी बात ही और है। और बात खुशबू आ रही है ना यहाँ पे अभी भाई अल्टीमेट। आलू का पराठा और उसके ऊपर ये मक्खन का तड़का भी लगा हुआ है, ज़बरदस्त। वाह, असल मज़ा आया लाहौर का। बस कोशिश की है हमने। माशाल्लाह ये पूरी फैमिली है जो यहाँ पे ये फैमिली बिजनेस रन कर रही है और जो घर के खानों का टेस्ट होता है ना वो इन खानों के अंदर टेस्ट है, माशाल्लाह वेरी नाइस। एक्चुअली बात ये है ना कि यहाँ स्टूडेंट है ज़्यादा लोग तो स्टूडेंट बहुत मिस करते हैं अपने घर का खाना। हाँ। तो हमने कोशिश की है कि उनको अपने घर का खाना प्रोवाइड करें। बिल्कुल, क्योंकि घर का मॉल और हमने कोई ऐसे बाहर के मसाले यूज़ नहीं करते, हम अपने जो घर के मसाले होते हैं ना वही यूज़ करते हैं जो घर में भी थे। ये देखें आप पराठा रोल, वो पूरी चिकन की इसके अंदर चंक्स हैं, चटनी भी है, प्याज भी है। अभी शुरू कर। Mm.
ये है चटपटा मज़ेदार भाई, बहुत ही अच्छा टेस्ट है नो डाउट। और आफ्टरनून में जब निकले थे तो हमने सैंडविचेस खाए जो कि ज़रा कैनेडियन टाइप के आइटम्स थे सारे। उसके बाद हमने यहाँ पे टर्किश मेडिटेरेनियन फूड खाया और उसके बाद आखिर में आज का दिन हमने ख़त्म किया अपनी कश्मीरी चाय पे, अपने देसी पराठों पे, टिक्के पे। तो यही डाइवर्सिटी है कनाडा की और यही हम अपनी वीडियोज़ में दिखाते हैं। ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। ओके भाई, आज एक नया दिन है, सुबह हो रही है, हमने अच्छी खासी नींद ली, बड़ा मज़ा आया, रात में सो के ठीक ठाक आराम से उठते हैं आज भाई। हाँ, और आज हमारा क्या प्लान है? अपन जाएंगे रैंच डूपॉन्ट में, माशाल्लाह वी गोना सी ईलैंड्स, शमटा ओराक्स, ऑराक्स, नील गाय, काफी सारे एनिमल्स हैं वहां पर। एंड वन थिंग नो वन नोज़ हू हैज एक्सेप्ट in private collection, we're the only ones, stone sheep, doll sheep, mashallah. तो भाई कल हमने थोड़ा मॉन्ट्रियल भी घूम लिया रात में और बड़ा अच्छा रहा, मज़ा आया। आज हम यहाँ पे क्यूबेक सिटी से थोड़ा सा पहले, दो घंटे पहले है ये इलाका जहाँ पे ज़ू है अयाज भाई का, तो आज उसको एक्सप्लोर करते हैं। आ गए भाई हम अपनी डेस्टिनेशन पे और शॉन एवेनिगन इलाका है ये क्यूबेक का, जो कि मॉन्ट्रियल से तकरीबन 1.5 घंटे की ड्राइव पे और जो क्यूबेक मेन सिटी है उससे 2 घंटे पीछे। बड़ा ज़बरदस्त लैंडस्केप्स हैं यहाँ पे, ग्रीनरी है। ये फिलिक्स, अच्छा भाई ये जो प्रॉपर्टी है ना ये है मैथ्यू की, जो कि अयाज भाई के दोस्त हैं, और जो एनिमल्स हैं वो हैं अयाज भाई के। लोग यहाँ पे आते हैं फर्स्ट, यहाँ पे से टिकट लेते हैं, उसके बाद ये एक हॉल बना हुआ है जहाँ पे ये लोग अपना खाना पीना भी खाते हैं, यहाँ पे पार्टी शार्टी भी होती है, और फिर यहाँ से आगे जाते हैं तो वो एनिमल्स सारे आते हैं। दे रिकॉग्नाइज यू? यस। वाह माशाल्लाह भाई, ये अयाज भाई यहाँ पे आए और सारे बकरे भागते हुए आ गए यहाँ पे। ये दोनों हमारे नर हैं, ये बोर गोट्स हैं, ये फीमेल बोर गोट है, वो दोनों बोर गोट हैं। ओह टर्टल, ये लीमर्स हैं, रैबिट्स। ओ हो, चिकन्स। Matthew owns the zoo. Okay. Right? Matthew c'est le propriétaire du zoo. Right, Dupont Ranch, and we keep our animals with him. He's like a brother to us. Pickup truck ke andar baith ke hum ja rahe hain ab zara zoo ke visit ke liye. Yahan se dekhte hain, beech beech mein rukte jayenge aur dekhte jayenge, aapko bhi saath saath dikhate jayenge. Is this river? Yeah, natural. Natural river. आप सीनरी देखें कितने खूबसूरत है यहाँ पे, माशाल्लाह। She recognizes you, इसलिए बार बार चल के आ रही थी। अच्छा क्या बात है यार, एक तो लैंडस्केप इतना खूबसूरत है, उसके बाद फिर ये एनिमल्स इतने बड़े बड़े फार्म लैंड के ऊपर, इस तरह से लग रहा है कि आप जंगल के अंदर जो है ना, आप जंगल में घूम रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल वो फील आ रही है। और बड़े वाले हैं वो रेड डियर हैं, जो छोटे वाले हैं वो फेलो डियर हैं, बड़े वाले वो पीछे बैठे हुए। लास्ट टाइम जो मैंने खाया था ना वो मैंने यही खाया था, यैक भी है, लगते तो ऑस्ट्रिच है, बट दिस इज रिया, ठीक है, ऑस्ट्रिच की तरह ही लग रहा है यार ये, छोटे हैं। कैंगरूज एक्टिव हो गए भाई, कैंगरू सारे देखते ही आ जाते हैं यार, जानवर देखते हैं और भाई के पास आ जाते हैं। ये देखो, ये होती है जानवरों की मोहब्बत, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई। ये कैमल्स हैं अपने, वही पाकिस्तान वाले, लेकिन ये डिफरेंट ब्रीड है, डिफरेंट नस्ल है ये, और ये थोड़े ऊनी भी होते हैं ज़्यादा, थोड़े से हैवी भी होते हैं। ब्यूटीफुल, सुभानअल्लाह। अच्छा भाई, क्योंकि ये एक स्मॉल टाउन है और हम पता कर रहे थे कि लंच कहाँ करें, तो हमने मालूम किया कि भाई कहाँ वहाँ पे खाना खाएं जहाँ पे एनिमल फैट या एनिमल ऑयल यूज़ नहीं होता। मोस्टली यहाँ पे जो है ना वो आपको हलाल फूड थोड़ा सा
मुश्किल से मिलता है। तो हम यहाँ पे A&W पे आए, यहाँ पे हम वेज बर्गर ट्राई करेंगे, वही देखेंगे कि वो कैसा है और आपके साथ शेयर करेंगे। अच्छा भाई, ये A&W की होती है रूट बियर, बट दिस इज़ नॉट एक्चुअली बियर, है ना जी? नो, ये ट्राई करो। डिफरेंट टेस्ट है, नाइस कोल्ड आइस, ग्लास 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 फ्रीजर में रखते हैं, ये ग्लास फ्रीजर में रखते हैं। और यहाँ पे कोक भी है, फांटा, रूट बियर, स्प्राइट, टी, टी, जो भी हो, ये चिल्ड ग्लास के अंदर आप पोर करें और इंजॉय करें। वेरी नाइस। इसका नाम भी है, बट दिस इज नॉट अल्कोहल। नो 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 अल्कोहल, इट्स जस्ट लाइक कोक है, जैसे स्प्राइट है, ये इधर कनाडा में रूट बियर है। ओके भाई, ये आया हमारा प्रोटीन एंड दिस इज द वेज बर्गर, सिंबल ऑफ कैनेडियन फूड प्रोटीन। बिस्मिल्लाह। वाओ, ये है ग्रेवी असल में, फ्राइज, चीज़ और मेनली ये जो ग्रेवी है ना, ये होती है जो असल टेस्ट बनाती है। एंड दिस वन इज़ रियली गुड। ये हमारा वेज बर्गर है भाई, विद चीज़, बट इट टेस्ट लाइक बीफ। बिस्मिल्लाह। हाँ ना, बीफ पैटी, हाँ, बट इट्स वेज, बियॉन्ड बीफ इट्स कॉल्ड, बियॉन्ड बीफ, हाँ, वेरी नाइस, इट्स गुड, या पैटी वेज है, लेकिन लग रहा है कि बिल्कुल, ये पुटीन है ना, क्वेबेक ने इन्वेंट की थी, अच्छा, क्वेबेक फ्रेंच पीपल ने, उन्होंने ये बनाई थी, और अब नाउ इट्स बिकम द सिंबल ऑफ कैनेडियन फूड, या क्वेबेक फूड, बट इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द क्वेबेक, क्वेबेक, यस, राइट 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 फेलिक्स, poutine's from Quebec. It's from center of Quebec, like Victoriaville, Drummondville, Warwick. They invented the poutine. Yes. Wow. Canada ka symbol to hai poutine, lekin Canada mein bhi kahan se ye originate hua hai, kisne invent kiya hai, aaj hame ye bhi pata chal gaya. Kya baat hai? Jaise wo chicken tikka roll Karachi mein. Wo bhi maine dekha hai. Jaise paratha roll jo hai wo hamare Karachi ki ijaad hai, us tarah poutine jo hai wo Quebec ki ijaad hai. खाना हमारे दोस्त मैथ्यू ने स्पॉन्सर किया। थैंक यू मैथ्यू, थैंक यू मैथ्यू, थैंक यू सो मच फॉर द मर्सी लंच, मर्सी फ्रेंच में मतलब थैंक यू, मर्सी मर्सी, थैंक यू, थैंक यू, एंड फेलिक्स, एंड फेलिक्स, थैंक यू सो मच, सब प्लेजर। अच्छा भाई, दो फ्रेंच के वर्ड्स तो मुझे पता चल गए हैं, एक तो बोंजू मीन्स हेलो, और मर्सी बकू मीन्स थैंक यू सो मच, और खाली मर्सी मीन्स थैंक यू, राइट? थैंक यू, आई हैव योर बैक, yeah, thank you bro, you're welcome, thank you, merci Baku, un plaisir, yeah, bonjour, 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 au revoir, au revoir means bye, bye, au revoir, au revoir, bonjour means good road. Lunch karne ke baad hum aa gaye bhai, ek bahut hi khoobsurat spot hai, yahan pe darya beh raha hai, charon taraf greenery hai, kya khoobsurat mahol hai bhai. और इसी के साथ, इसी मंदिर के साथ मैं आज की वीडियो का भी इख्तिताम करता हूँ। उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। हम थोड़ी देर यहाँ बैठेंगे, रिलैक्स करेंगे, और फिर आगे अपना सफ़र जारी रखेंगे। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।